अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है विवास। मैं हाँ थोड़ा अपना अब्दुल वहीद सारे देखो यूट्यूब चैनल अब्दुल वहीद ब्लॉग विवास वेदे पे आकर जाकर सिटी ता ए दाना थोड़ा जिहा तबीयत खराब है बंदे दा जुकाम बुखार है थोड़ा जिहा इलाज करवाने कितने वेदे पे बाइक भी तबीयत खराब है। वीडियो काफ़ी मज़ेदार है। वीडियो शुरू करते हो चैनल हमारा सब्सक्राइब मत करें धीरे मज़ेदार देना। विवार तुसा मेरे डेली दे देहात दे व्लॉग देखते हो सो, लेकिन अज वेंदे पे शहर की तरफ। शहर उए मैं वेंदा आंदा लेकिन घट जिहा व्लॉगिंग उतना बनता वीडियो वगैरह। अपने देहात ज़्यादा सपोर्ट करें क्यों जो मैं हाँ भी देहाती बंदा तो को पता है विवार जुलते पे हूँ। आधा सफ़र थी गया है मुकम्मल, आधा सफ़र अञा आगे जुलते पे देख ही सकते हो। ये मेरे नाल में मेरा यार है, ये भांजा भी है, जुलते हैं। वेलकम बैक व्यूअर्स, आ चुके हैं गड़ी चाकर देख ही सकते हुए। व्यूअर्स बाइक को करेंगे पे सर्विस देख ही सकते हुए। वेलकम बैक व्यूअर्स, शहर तो थी के आ गया घर, मतलब घर के आस पास से देख ही सकते हुए। तो हूँ जुलदा मैं घर देख ही सकते हैं वाला अगर देहात जुल के ना मिलता बिल्कुल भी थोड़े नाल नाल ये मेरे नाल में को सुई वगैरह मरवा के दाए देख ही सकते हुए बिल्कुल भी। तो हूँ जुलते पे अगा वेलकम बैक व्यूअर्स, आ चुका पिछा ग्राउंड है देख ही सकते हुए। लेकिन सजा टीम गया है ओडे बे टीमें नाल मैचा रखी खड़े बे ग्राउंड ते गेन। ता मैं थी करेंदा इन व्लॉग दा इन उम्मीद है सारा व्लॉग तो को अच्छा लगेगा। अच्छा लगा सारे चैनल को मारो सब्सक्राइब, जितना भी देते पे हो जितों भी देते पे हो कमेंट लाजमी कराए। मैं अकेला देख ही सकते हुए बिल्कुल भी पूरे ग्राउंड खड़ा था एडू बाइक है मेरा देख ही सकते हुए। तो उम्मीद करें आज का मेरा वीडियो तो आपको पसंद आया। अगर पसंद आया तो सारे चैनल को मारो सब्सक्राइब। इंशाल्लाह वाला मिलते नए वीडियो, तब तक के लिए हाफिज़, बाय।